18 मार्च को 2024 को एक ये घटना घटी जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं राजेश कुमार मनोहर भाई पटेल हमारे कंप्लेनेंट उनको शाम को उनको उनके तरफ उनके पास से तीन लाख रुपए ले लिए गए और जो अपराधी हैं वो दो गाड़ियों में आए उनको रोका मारा पीटा और पैसे लेके भाग गए इसकी कम्प्लेन हमें देर रात मिली और इसके जस्ट बाद कम्प्लेन देते ही हमने राठौर साहब की लीडरशिप में दो टीम्स बनाई और उन दो टीम्स ने बहुत ही जल्दी एफर्ट किया और एक के बाद एक आरोपी को पकड़ा जानने में ये आया कि ये जो कम्प्लेनेंट है इनको लालच दिया गया था कि इनकी मजबूरी का फ़ायदा उठा के कि आपके पैसे डबल कर दिए जाएंगे तो इसी जिसने लालच दिया पहले उसे ही पकड़ा गया और उसके बाद उसने कुछ लोगों के नाम लिए फिर उसके बाद हम ऐसे करते करते लिंक बना के बाकी अक्यूज़ तक पहुँचे कुल मिला के अभी तक हमने आठ अक्यूज को अरेस्ट कर लिया है और उनके फर्दर तपास के बाद ये पता चला है कि चार अभी बाकी हैं उसके अलावा अभी दो कार की रिकवरी बाकी है लेकिन अच्छी बात यह है कि हमने तीन लाख में से दो लाख तेईस हज़ार रुपये बरामद कर लिए हैं तो अच्छी रिकवरी हमें देखने को मिली है ઓ તપાસ બાર જેલ છે જેની અંદર આજે બનાવ બન્યો પછી આઠ આરોપી પકડાયા છે આઠ આરોપી પકડાયા જેમની જોડેથી બે લાખ ત્રીસ હજારની રીકવરી થયેલી છે બાકીની ઇકો ગાડી છે અને એક પ્રેઝા ગાડી છે જે કબજે લેવાની બાકી છે અને એક મોટર સાયકલ જેનો ઉપયોગ આ બનાવના કામે થયો હતું એ પણ કબજે લેવાની બાકી છે એ ઉપરાંત જે ચાર આરોપી છે એ ઉકડવાના બાકી છે અને અમને નામદાર કોર્ટમાં રજૂ કરી અને રિમાન્ડની પ્રોસેસ કરી હતી નામદાર કોર્ટે આમના દિન બેના રિમાન્ડ મંજૂર કરેલા છે આગળની તપાસ ચાલુ છે